असलकुम आज बहुत मुझे अच्छा भी लगा और बहुत ख़ुशी हुई कि जिस किस्म के बात मैं अपने सुनने वालों से सुनना चाह रहा था वो इस दफ़ा मुझे सुनने में आई कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जानने वाले मेरी बात को सुन रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तोजह से सुन रहे हैं जिसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार गुज़ार हूँ अभी शब बरात के मौके पर जो एक छोटा सा दर्श जो हमने लोड किया था उसका मौजू शबे शब था और हो सकता है बहुत सारे लोगों ने उसका नोट किया हो कि उसमें शब बरात का बिल्कुल ज़िक्र नहीं है मगर अल्लाह ज़ाय ख़ैर दे एक भाई ने जो है कमेंट में लिखा है कि आपने उसका मौजू श शब बारात लिख कहा और उसमें शब बरात तक का ज़िक्र नहीं किया जजाकला बहुत खुशी हुई मैं यही यही मैं कहना चाहता हूँ कि आप इन जो मैं गुफ्तु कर रहा हूँ इसमें हिस्सा लें आप ना मुझे बताएं कि क्या बात करें कैसे करें कमी जो रह जाती है कोई मौजू अगर ऐसा हो पर गुफू करें तो इनशाला ज़रूर करेंगे शब बारत पर दरअसल मुझे गुफ्तु शब बारत के लिहाज से पूरे मौजू पर नहीं करनी थी जैसे मैंने शुरू में ज़िक्र किया कि चूँकि वो मसाइल और जिन में बहुत ज़्यादा मतलब उम्मत का इख्लाफ है और दो ग्रोह होते हैं एक उसकी हक में बात करता है दूसरा उसको कहता है कि नहीं कुछ चीज़ नहीं है तो इस, इसलिए मैं नहीं चाहता कि उस पर इख्लाफी गुफ्तु की जाए तो इसलिए मैंने शुरू शुरू में ज़िक्र किया था कि मेरा मुकाम ऐसा नहीं है कि मैं इतनी बड़ी इलमी गुफ्तु कर सकूँ तो असल चीज़ जो थी वो ये याद दिलानी थी जिसका मैंने आखिर में जिक्र किया है कि अल्लाह के रसूल सलाम ने उस रात अमोम्रिन से फ़रमाया कि अशा तुझे अपनी बारी की फिक्र है और मुझे अपनी उम्मत की फ़िक्र है और उसके आखिरी हिस्से में मैंने बताया था कि हम हमको ऐसा, हमें एहसास होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सलाम हम अपनी उम्मत की वजह से किस किस वजह से फ़िक्रमंद थे कि वो अपनी उम्मत को अल्लाह के नज़रों में पसंदीदा देखना चाहते थे और हमें उसी नुक़ नज़र पर अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए कि अल्लाह के रसूल किस तरह हमारे लिए फ़िक्रमंद थे और आख़रत में अल्लाह हमें उन लोगों में से करे जिन्हें देख कर अल्लाह और उसके रसूल जो है वो राज़ी हो जाएँ खुश हो जाए उस उस रिवायत को लाने का मकसद ये था कि जैसे मैंने ज़िक्र किया है, है कि चांदनी रात है इतनी रोशनी है कि मोमिनीन जो है वो पैरों के निशान भी रेत पर देख रही हैं और अल्लाह के रसूल सलातम ने आकर ये भी कहा कि है आशा लगता है कहीं से दौड़ी दौड़ी आई हो दूसरी तो बाय पर अगर गौर करें तो जैसा कि मु, उम्र मोमिनी ने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में थे तो आज उम्मत का वो हिस्सा जो बरात को रात को इस बात का कायल है अदीस समीस के रूह से कि हमें कुछ नफिल पढ़ना चाहिए जिकास्जार करना चाहिए असतफार करना चाहिए और उस रात उम्मत का यहाँ इस मुल्क में भी और पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा कि पंद्रह शोबान को जो है कब्रिस्तान में जाते हैं अपने लवन के लिए अपने दुआ करते हैं वो गालिबा अल्लाह के रसूल की उस ही रिवायत की वजह से कि मोमिनीन ने उस रात आपको कब्रिस्तान में देखा तो गिबा ये रात पंद्रह शोबान की रात थी जिसे शबा शब बरात कहा जाता है तो यही मकसद मेरा था उसे बयान करने का तो मैं फिर शुक्र गुज़ार हूँ उन भाई का कि जिन्होंने इतने ग़ौर से उसे देखा और मुझे तोज्जा दिलाई अल्लाह उन्हें ज़ाय ख़ैर दे आइंदा भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन श्ला तला ज़रूर अपनी राय से जो एक इल्मी गुफ्तु तो है उसमें हिस्सा भी लें मुझे बताएं भी अल्लाह हम सबको अपने इस दुनिया में भी और आखरत में भी उन लोगों में भी शामिल रखिए जो दीन के लिहाज से अपनी आंखें कान और दिमाग जो है खुले रखते हैं और वसी उ रफ़ हैं अल्लाह हम सब को हर मुसलमान को इतलाफ राय का हक़ है अलहमदल मगर उस इखिलाफ़ राय पर हमें ऐसा नहीं जाना चाहिए कि हम उसको बढ़ा कर इलमी गुफ्तु से ज़्यादा किसी और मुकाम पर ले जाएँ अल्लाह हमें तोफ़ी दे कि इल्मी गुफ्तगू इल्मी लिहाज से कर सकें और बड़े ज़र्फ़ के साथ कर सकें जज़ाकल्लाह खैरन अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु